क्या आप जानते हैं, दुनिया में कुछ वॉल्केनोज ऐसे भी हैं जो गर्म लावा नहीं, बल्कि जो कीचड़ और गैसेस उगलते हैं। इन्हीं मड वॉल्केनो कहा जाता है। पाकिस्तान का चंद्रगुप्त मड वॉल्केनो इनमें से एक मशहूर वॉल्केनो है। 2013 में पाकिस्तान के एक जलजले के बाद समंदर में एक नया छोटा जजीरा उभर आया था, जो मड वॉल्केनो एक्टिविटी की वजह से बना। लेकिन हैरानी की बात यह है कि ऐसे जजीरे कुछ वक्त बाद लहरों में गायब हो जाते हैं। पाकिस्तान का मड वॉल्केनो देखने रोजाना हजारों लोग आते हैं। इस एडवेंचरस प्लेस से लुत्फानंदोज होते हैं। ऐसे ही इंटरेस्टेड फैक्ट्स देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। शुक्रिया।